Oh, wow, Ganesh. Good to see that. Wonderful. And I can promise you, as you're sitting right here, just trust se aap log yahan pe aaye ho, you will get everything. You are able to convert every moment of your life into a happy moment. I can promise you that you will get, there are so many strategies that we will be talking, but I want one promise from each one of you. Everybody has to participate. Put it on the chat box that we are ready. Come on, just put it down. Ready. You all are ready to participate fully. Come on, put it on. Chat box ready. Yay, Anmol. Thank you, Kavita, Shrikant, Sunanda, Harita. Wonderful. That's, oh, wow, Ashok, Malti, Ratish. Wow. Yes, thank you. Thank you. Thank you, Ushma. Thank you. I can see the how enthusiastic you all are. Yes, Reshmi. Wonderful. Great, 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 great. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. So let us start. I always start with a small prayer and I show gratitude to our God and universe that he has given me the opportunity to, you know, to address you people so that I can make difference in each and everybody who's sitting over here. So thank you, thank you, thank you, God. Thank you, universe, for giving me this opportunity that I am able to address all these people sitting over here. And I show my gratitude to the divine being present in each one of you. Thank you, thank you, thank you. And I pray to Goddess Saraswati to be on my throat and please guide me, whatever you want me to convey to each and everybody sitting over here, I'm able to do that effectively and efficiently. Thank you, thank you, thank you. Be Lord Vishnu be with us. Be God Saraswati with us. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. So let me, I'm starting with it. Okay, great. So let us start with the okay, so this is what we are here for, the Magical Power Series. I'm really happy to announce this is a Magical Power Series that we have started. I cannot see anybody. 1 second. Can you see it? Just a sec. Yeah, now it's better. Yes. So I'm so happy to announce that we are starting this Magical Power Series. And I've got two more partners with me who are starting with me. One time I will be taking, the other time they will be taking. But I promise you that our main aim is to make you, you know, to create full of possibilities that you can actually create in your life. That is what it is. But today, the session that is for Magical Power of Happiness, but the magical power will remain in each and every session. Next session will be Magical Power of Love. So we are creating all those topics. Now, you know, hamari Hindu philosophy, hamari Hindu tradition ke andar, hame ye malum hai, all the answers of our life is in Gita, Bhagavad Gita, jo लॉर्ड कृष्णा और अर्जुन और महाभारत पे बेस्ड है एंड सारे आंसर्स उसके अंदर हैं. उन 18 चैप्टर्स का निचोड़ हमने इन सीरीज में डाल दिया है. उन 18 चैप्टर्स में से जितने टॉपिक थे, बिकॉज आपकी जिंदगी की फिलॉसफी सब गीता में है और वो इस तरह से यहाँ पे दर्शाई जाएगी एज इफ इट इज द टॉपिक फॉर यू. और उसमें से एक टॉपिक था हैप्पीनेस के ऊपर और हैप्पीनेस की उसके कुछ आपको मैं कुछ वीडियोस भी दिखाऊंगी, कुछ मैं आपको स्टोरीज भी सुनाऊंगी, बहुत कुछ है. बट आपको आपकी तरह से आपको क्या समझ आएगा उस तरह से दिखाया जाएगा. सो टुडे फर्स्ट थिंग दैट आई स्टार्टेड विद वाज हैप्पीनेस. अभी आगे और जो सीरीज आएंगे सब कुछ भगवद गीता के ऊपर बेस्ड होगा एंड दैट इज वॉट वी आर हेयर फॉर, राइट? सो वेलकम, वेलकम ओवर हेयर. दिस इज मोनिका. आई कॉल माई सेल्फ मैजिकल मोनिका.
and I promise you that your transformation is my commitment. And thank you for your presence. You could have been anywhere else, but you choose to be here. I'm honored, and I promise you, I value your time, I honor your time, and you are going to get so much from here. I will transform your thinking process. I will transform your different way of thinking, you know, so that you take the maximum value from this workshop. Thank you so much. And this is today is the first session. Thank you. And I'm a Reiki master, I'm a pranic healer, and I'm an NLP expert. And I've got 31 years of experience in education, started my journey as a teacher, evolved myself as a TGT, PGT, vice principal. Then I'm an academic director right now in BPN Group, taking care of 15 Shriram Global Preschools, heading over there. But with grace of lockdown, I'm so lucky that lockdown hua, or I started my sessions. Is tarah ke main magical sessions wagera karti rehti hu, and this is a series that we started because we saw that the people, they are actually suffering a lot, whereas there is no reason. But we deserve to be happy. We deserve to live a happy life. We deserve to live a fulfilling life. We deserve a good and better life, whether it is in the form of a relationship, whether it is in the form of money, whether it is in the form of health, any area, we can create happiness because we are the creator of our life. So that is what we are going to learn. Thank you so much for listening to me. Now, what is the aim of your life? Who is going to tell me? Put it on the chat box. What is the aim of your life? कुछ लोग कहेंगे मैम हमारा तो कोई एम नहीं है, कोई गोल नहीं है, कुछ नहीं. मैं गोल की बात नहीं कर रही हूँ. एक्चुअल में मैं सिर्फ प्रोफेशन की बात नहीं कर रही हूँ, मैं वैसे बात कर रही हूँ कि सेल्फ रियलाइजेशन. ओके डॉक्टर रितेश, ओके आई गॉट इट. हु एल्स, व्हाट इज द एम ऑफ योर लाइफ? कम ऑन, ट्रांसफॉर्मिंग लाइफ, वंडरफुल, एंजॉय एंड बी हैप्पी. यस शैलेंद्र, वंडरफुल, यस. Live life at fullest with live and harmony. Very good. Spreads awareness possibilities. Very good, Kavita. Great. Good to see that we are actually looking forward for that happiness, possibilities, living life to the fullest. Wow. And transforming people. Peace. Oh, yes. We need peace. Spread happiness. Yes. Enjoy, peace, happiness, mental health, spread positivity. Yes, absolutely. Wow, great. Enjoy every moment. Yes, we need to enjoy every moment of our life. Very, very true. Great. Ultimate freedom. Oh, yes. That is what we want. Ultimate freedom. Mukti. Yes. I am now live thanks to universe. Yes. To be myself. Yes, Sunanda. More and more experiences. Every day is a new experience. Every moment is a new experience in any case. Yes. Connecting more people, transfer our knowledge. Yes, Abhishek. Very, very good. Wow. I must give a round of applause to each one of you. This is what we are here for. Everybody is looking forward for that happiness. Looking forward for to live fullest to the highest potential. Or a fulfilled life, a happy life, happy not even in the health, but in relationship, in money. Har tarah se khushi chahiye sabko, wo peace chahiye sabko, wo happiness chahiye sabko, aur wo fulfilled life chahiye. But because of some of the other reason, we get distracted, aur kuch hota hai jo hum log distract ho jate hai. Yes, I can see more this thing. Bliss beyond happiness. Yes, Dr. Ritesh, thank you so much. Yes, very, very true. Now, how do you feel when family member of yours says something to you? Yaar, tu bilkul worth it nahi hai, tere tu deserve nahi karta hai. To kya hota hai? Friends kehte hain, abe yaar, chhod, tu ye kya karega, tere ko tere bas ki kahani nahi hai. Relatives kehte hain, usko dekh, wo kya kar raha hai aur tune kya kiya hai. The comparison is there. And society says, You're not worth it. Past experience में जब कुछ हुआ उसने बोला यार पिछली बार नहीं हुआ तेरा इस बार कैसे होगा. When all these things they attack you, parents attack you,
तो आपको कैसा लगता है? टू मोर मैसेजेस, फील ह्यूमिलिएटेड, यस, लव एवरीवेयर, यस, वेरी वेरी गुड. यू फील ह्यूमिलिएटेड, एब्सोल्यूटली. You feel humiliated, just a sec. और जब circumstances आपको hit करते हैं, जब आप बीमार हो जाते हो, जब आपके पास पैसे नहीं होते हैं, जब आपके relationship में breakup हो जाता है, जब आप थक जाते हो किसी चीज से, हार जाते हो और trouble आ जाती है या tearful state हो जाती है, तो आपको क्या होता है? Hit हो जाते हो आप, right? और वो hitness का कारण क्या है? The circumstances, ये सब कुछ आपको अटैक करते हैं. Because you want to be in happy state, because आप ये सब चीजें चाहते हो और आप उस स्टेट में होते हो, तो कुछ ना कुछ अटैक करता रहता है और आपका वो जो स्टेट डिस्टर्ब हो जाता है. Am I right? So जब वो स्टेट डिस्टर्ब हो जाता है, yes, Dr. Ritesh, thank you. And और फिर क्या होता है? या फियरनेस आ जाती है, या फियरफुल हो जाते हो, या एंजाइटी आ जाती है, या टेंशन आ जाती है, कुछ ना कुछ इम्पैक्ट होता है आपके माइंड में और आपका माइंड स्टेट बिल्कुल चेंज हो जाता है. और वो कैसे चेंज होता है? वो चेंज भी ऐसे होता है, व्हेन यू आर बॉर्न, यू नो, जब आप पैदा होते हो, यू आर होल, परफेक्ट एंड कंप्लीट, राइट? डॉक्टर ये नहीं कहता तुम इस बच्चे में कॉन्फिडेंस की कमी है, इसके अंदर इस चीज की कमी है, इसमें काइंडनेस नहीं है, ये बड़ा क्रूअल है, ये ऐसा है. सब बच्चे एक जैसे होते हैं, दे आर परफेक्टली होल, परफेक्ट एंड कंप्लीट, सेम माइंड, सेम, हर चीज सेम होती है, हर चीज सही होती है. बट एज द चिल्ड्रन दे ग्रो, हर बच्चा अपने अपने घर के एनवायरमेंट में ग्रो करता है. जब वो ग्रो करता है, तो कभी गर्म पानी में हाथ जाएगा, कभी कुछ जाएगा, कभी कोई एपिसोड होगा, कभी उस एपिसोड से, उन एक्सपीरियंसेस से कुछ कुछ इम्पैक्ट पड़ना शुरू हो जाता है ब्रेन के अंदर, एंड द सबकॉन्शियस माइंड स्टार्ट्स प्रोग्रामिंग दैट ब्रेन, राइट? सबकॉन्शियस माइंड में जो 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 एक्सपीरियंस होता है, जैसे गर्म पानी को हाथ लगा, अब उसको ये पता चल गया कि जहां से धुआं उठ रहा है मुझे उसको हाथ नहीं लगाना है. तो एवरी एक्सपीरियंस gives you something or the other, और वो आपने वो decision अपनी टोकरी में रख लिया. अगली बार क्या हुआ, आपने फिर कुछ काम किया, फिर वहां पे आपकी पिटाई हुई या कुछ हुआ, ये मुझे काम नहीं करना. Because of those episodes, because of those experiences, your mind, your beliefs, your pattern becomes in your mind. और 6-7 साल की उम्र से वो mind और वो belief जो है वो आपके साथ चलने शुरू हो जाते हैं, कि मुझे गर्म पानी को हाथ नहीं लगाना, मेरा हाथ जल जाएगा, मुझे मुझे अगर मैं बालकनी से यहां देखूंगा तो मैं नीचे गिर जाऊंगा, जो जो कुछ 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 बोलता जाता है, वो सब आपके साथ चल रहा होता है, सब कुछ आपके साथ चल रहा होता है. और यही अपना प्रोग्राम आप करते करते बड़े होते हो, इसमें बल्कि ऐड होता है, घटता कुछ नहीं है, इसमें ऐड होता चला जाता है. सो दिस इज हाउ योर हैबिट्स, योर पैटर्न, योर बिलीव्स, दे बिकम, राइट? This is what it is. It influences the nature and you are nurtured in that way. So your nature becomes like this. Very good. अब मैं एक क्वेश्चन और पूछती हूँ आपसे. What are the reasons of your unhappiness? आप तो happiness के state में रहना चाहते हो. क्या reason है जो आप unhappy हो जाते हो? What is the reason? क्या रीजन है जो आप अनहैप्पी हो जाते हो? व्हाट इज द, जस्ट पुट इट ऑन द चैट बॉक्स, क्या रीजन है जो आप अनहैप्पी होते हो? व्हाट इज द रीजन ऑफ योर अनहैप्पीनेस? एक्सपेक्टेशंस, वेरी गुड. व्हेन थिंग्स आर नॉट एज पर आर लाइकिंग, वेरी वेरी ट्रू. ग्रीड, ओके. व्हेन यू आर नॉट एबल टू मैनेज योर इनर वर्ल्ड, यस. Yes, expectations from the people, the goal that you're not met with, you're not achieved. Yes, if things don't go as per our wish, absolutely right. Moving in the past, purana aap leke baithe ho, ye usko pakad ke, things go out of our control. Very good. Feeling guilt, confusion. Very, very good. Who else? Come on. Incompletions of life. Yes.
बहुत एक्सपेक्टेशंस है लाइफ के साथ लेकिन वो पूरी नहीं होती है. सो दैट इज इनकम्प्लीशंस दैट इज देयर. सो दैट इज व्हाई यू आर अनहैप्पी होल्डिंग ऑन टू द पास्ट. वेरी वेरी ट्रू. तो इसीलिए आप जो है अनहैप्पी हो जाते हो. सो मेजर, अगर हम मेजर लेके चले, क्या मेजर रीजंस हैं हमारे अनहैप्पीनेस रहने के? द मेजर रीजंस आर दैट वी कंपेयर आवरसेल्फ विद पीपल, वी क्रिटिसाइज पीपल, वी डू कंप्लेंट्स. तो हम ये सब चीजें क्रिएट करते हैं. कोई और बाहर से नहीं आता, हम क्रिएट करते हैं. दैट इज द रीजन. अब मैं एक छोटी सी स्टोरी सुनाऊंगी आपको. स्टोरी ऐसे है कि एक पार्क में एक बहुत सुंदर सा गुलाब का फूल उगा और वो गुलाब का फूल बहुत, क्योंकि वो खुशी से नाच रहा था कि आई एम सो ब्यूटिफुल, मैं इतना ब्यूटिफुल हूँ, मैं रेड कलर का हूँ. जैसे ही वो खिला, सूरज की किरण से वो खिला, हवा पानी उसको सब कुछ बहुत इफेक्टिवली मिला, तो इतना सुंदर लग रहा था वो. तो झूल रहा था बड़े प्यार से हवा में, अच्छे से झूल रहा था. और फिर आसपास के पौधे उसको देख के कहते हैं, अरे तू इतना तो तू झूल रहा है ना, तेरी क्या, तो अभी तो देख लिया कोई नहीं, किसी ने तेरे को देखा तेरे को तोड़ लेगा. वो कहता है कोई बात नहीं, जितनी देर में इंडिपेंडेंट हूं, जितनी देर में मैं हूं, मैं उसको इंजॉय करना चाहता हूँ. तो वो अपना झूलता रहा. फिर इतनी देर में और पौधे और जो पेड़ जो उसके आसपास थे वो फिर से बोले, इतना मत इतरा अपनी ब्यूटी पे, अभी तू ऐसे इतराएगा ना माली ने तेरे को देखा और तेरे को तोड़ के ले जाएगा, फिर तो देखा तेरा क्या हश्र होगा. लेकिन तब भी वो फूल मुस्कुराता रहा, अपने आप को सहलाता रहा, डांस करता रहा. वो उसने सिर्फ एक ही बात कही कि जितनी देर रहूं मैं उतनी देर मस्ती में रहूं, आगे कल किसने देखा है और क्या होगा मेरे साथ ये मैं नहीं सोचता, बट मैं अभी खुश हूं, मैं उसी में रहना चाहता हूं. नाउ यू टेल मी व्हाट इज द लर्निंग फ्रॉम दिस रोज फ्लावर. एनीबडी वुड लाइक टू अनम्यूट एंड स्पीक. Enjoy every moment. Yes. Live in the moment. Yes. Be happy with what you have. Yeah. Happiness is in present. Very, very true. It is not the thing. Yes. Who else? Live life to the fullest. Absolutely. Happiness is a choice. Very, very true. It's a choice. It is you who has to decide, nobody else. You are the creator of your own life. You create happiness. You create unhappiness. Yes, very, very true. एक छोटी सी सीख मिलती है हमारे को यहां से. वो सीख ना देखना चाहती हूं कि कौन बताता है मुझे. एक बहुत छोटी सी सीख है. वो एक बहुत ही सुंदर बात कहता है गुलाब का फूल, जो मैंने बोली किसी ने नोटिस की तो प्लीज आई जस्ट वॉन्ट एनीबडी हु कैन एक्चुअली रिपीट दैट थिंग. जब तक है जहां, ओ यस, लिव इन प्रेजेंट. वेरी वेरी ट्रू. डोंट बॉदर व्हाट अदर्स सेज. यस, डोंट बॉदर व्हाट अदर्स सेज. कहने का मतलब है क्वालिटी लाइफ होनी चाहिए. लाइफ लंबी हो वो मैटर नहीं करता है, जितनी हो फुलफिल्ड हो और खुशियों से भरी हुई हो, दैट्स ओके. So you have to keep that state of happiness on, no matter what the circumstances, the people, whatsoever, they will try to disturb you. मुझे एक बात और बताऊं, लोग यहाँ पे लोगों की खुशी से ही जलते हैं. दूसरे खुश उधर, यार इसको इतनी बड़ी गाड़ी कहाँ से आ गई, ये कहाँ से पैसा आ रहा है, ये कैसे हो रहा है, अपना नहीं दूसरे का ज्यादा चिंता होती है. Yeah, if today was my last days of life, how will I live the balanced life? Very, very true. So that is what लोगों की उसी पे है कि यार उसकी वजह से पैसे कहाँ से आ गए. अरे भाई तुम अपनी चिंता करो, दूसरों, but we are
conditioned in such a way that we think like this about the people. We जहां चार लोग इकट्ठे हो जाएंगे वहां गॉसिप तो मस्ट है, भाई चुगली सेशन ना हो तो मजा किस ऐसे आएगा. अगर इकट्ठे हैं उसने ऐसे पहना हुआ है, उसने ये पहना हुआ है, उसने ये किया हुआ है, उसने, अरे चुगली सेशन के बिना मजा कैसे आएगा. तो बिना चुगली के तो गेट टुगेदर हो ही नहीं सकता, राइट? सो दैट इज वॉट इट इज. द पीपल आर नॉट हैप्पी अबाउट देयर ओन थिंग्स, दे आर कंसर्न अबाउट द अदर थिंग्स दैट क्रिएट्स अनहैप्पीनेस इन देयर लाइव्स, यू नो. सो दैट इज वॉट, राइट? सो वी हैव हमारी बॉडी जो है, ओके, gossip is our birthright, yes. That is a sickness, yes, Dr. Ritesh, but you know, it, we can't help it. It happens, it is what it is, you know. Right, so I really want to just create one thing, concept with you. This is our human body. Ek consider kar lijiye, human body hai. Hamare andar do tarah ke emotions paida hote hain. When we are, यानी कि यहां से एक्सटर्नल इवेंट कुछ हुआ, किसी ने डांट लगाई या किसी ने कुछ कहा, ये ब्रेन ने प्रोसेस किया. नाउ इट इज योर चॉइस, या तो उसको गुस्सा आएगा और या उसको खुशी होगी, या वो इधर जाएगा या वो इधर जाएगा. डिसीजन किसके पास है? आपके ब्रेन के पास है, आपके थॉट प्रोसेस के पास है. एक्सटर्नल चीजें यहां हो रही है जिसका कोई लेना देना नहीं है, लेकिन प्रोसेसिंग कहां हो रही है? यहां पर. और ये प्रोसेसिंग डिसाइड करती है वेदर यू आर हैप्पी और यू आर अनहैप्पी, राइट? सो दैट इज व्हाट इज डिसाइडेड बाय यू ओनली. सो व्हेन यू आर इन लव, व्हेन यू शो लॉट्स ऑफ ग्रेटिट्यूड, व्हेन यू आर इन जॉय, व्हेन यू आर इन पैशन, यू आर एक्साइटेड, यू आर जॉय, जब आप कुछ ऐसा होता है जिसके अंदर प्यार दर्शाया है, जिसमें ग्रैटिट्यूड हो, जिसमें पैशन हो, तो आप यू आर सो हैप्पी, यू आर आउट ऑफ द वर्ल्ड, यू फील सो हैप्पी. अगर बोर हो रहे हो, यार मैं बहुत बोर हो रही हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं क्या करूं क्या नहीं करूं, उसने मेरे को डांट कैसे लगा दी, मैंने तो उसको कुछ भी नहीं कहा था. अननेसेसरली वी क्रिएट फ्यू थिंग्स इन आवर लाइव्स, यू नो. एक छोटा सा किस्सा मैं सुनाऊंगी. हम लोग अपनी फैमिली के साथ हम लोग मुरुथल ब्रेकफास्ट करने, सब कहते हैं बड़ा अच्छा ब्रेकफास्ट मिलता है, तो हमने सोचा कि हम भी चले जाते हैं मुरुथल ब्रेकफास्ट करने के लिए. तो हम भी अपनी फैमिली अपना मुरुथल पहुंचे और ढाबे पे बैठे, अच्छा नीट एंड क्लीन ढाबा था, और हमने ऑर्डर वगैरह किया. हम वेट कर रहे थे अपनी थाली के आने का. इतनी देर में उसने म्यूजिक लगा रखा था, पुराने रोमांटिक गाने लगा रखे थे, और मेरा बेटा ऐसे तबला बजाने लगा टेबल पे. वी वर एंजॉयिंग एवरी मोमेंट ओवर देयर, सो एवरीबॉडी वाज वेरी हैप्पी, यू नो, इट वाज अ हैप्पी टाइम. तो हम बड़ी खुशी से नाच रहे थे, अच्छा ये वो, फिर थोड़ा सौंफ खा रहे हैं, कभी कुछ खा रहे हैं, कभी दही खा रहे हैं. तो अभी वेट कर रहे थे हम अपने नाश्ते की. इतनी देर में बड़ी जोर से शोर आना शुरू हो गया कि उसको, कि ढाबा सड़क के बिल्कुल उसी के पास था, तो सड़क के पास एक ऑटो वाला था, पता नहीं भीड़ जमा हो गई, एक दूसरे को पकड़ रहे हैं, कुछ लड़ भिड़ रहे हैं, समझ नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है. तो माय हस्बैंड वेंट, मैंने कहा क्या जरूरत है, छोड़ो ना, मत जाओ. कहते नहीं, देखते हैं, पता नहीं क्या इतना शोर आ रहा है क्या. सो हम इतने पीसफुल माइंड में, इतने ब्लिसफुल स्टेट में बैठे हुए थे, गाना इंजॉय कर रहे थे, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन दिस डिस्टर्बेंस केम अप, यू नो. फिर हमारी भी अटेंशन वहां चले गई, पता नहीं वहां क्या हो रहा है, वो कोई किसी को मार रहा था, वो कर रहा था. फिर जब वहां का सीन कुछ हुआ, कोई एक और लड़का आया, उसको एक को पकड़ के ले गया वो, हम तो यहाँ से नहीं उठे. बट माय हस्बैंड केम बैक एंड ही सेड कि एक ऑटो वाला एक पैसेंजर को बिठा के लाया था, वो पैसेंजर यहाँ उतरा और उस पैसेंजर ने 187 रुपीज देने थे उसके, तो उसने उसको 190 रुपीज दिए और उसने बोला कि मुझे आप 3 रुपए वापस करो. तो ऑटो वाले ने बोला कि मेरे पास 3 रुपए नहीं है, तो आप तो या 187 ही दे दो मेरे को, तो मैं आप तो मेरे को प्रॉब्लम नहीं आएगी. उस 3 रुपए के लिए वो लड़ाई थी. आप ये सोचो, वो जिसने बोला मैं तो 3 रुपए लेके रहूंगा, तो कहना मैं कहीं से ला नहीं सकता. फिर कहीं से उसका कोई ब्रदर या कोई बाहर से आया, उसने वो पैसे दिए, तो लड़ाई झगड़ा खत्म हुआ. जस्ट इमेजिन. सो आई वॉज थिंकिंग, देन वी
being into family, we started discussing all these things. Just matter of 3 rupees, 2 hours was wasted. किसके? उस पैसेंजर के भी और उस ऑटो वाले के भी. और जो उस जो पैसेंजर था उसका भाई यहीं कहीं बैठा हुआ था, उसने उसको बैठा के लाया, वो आपस में अभी भी जितनी देर हम खाना खाते रहे वो ऑटो वाले को कोसता ही रहा, कोसता ही. बड़ा बदतमीज था, उसको तमीज नहीं थी, उसको ये नहीं था, उसको वो नहीं था. What is the learning from this story? Can you tell me this? What do you think? What is it? What is the learning? Monica ji, I'd like to come in. Samina here. Yeah. So these are people, you know, who are hand to mouth, the auto rickshaws, I understand. And at times, most of the cabbies also do this, we all know, in Delhi and Bombay. Yeah. So even if it is 5 rupees or 3 or 7, they'll say, madam, change nahi hai, which is their regular habit. So what we say, apne paas hote hai to de dete, nahi hote hai to bolenge, rehne do, koi baat nahi. And we walk. So I have seen, you know what I have seen in life, that when this class does, we feel pity for them and we understand where they're coming from. But when middle class people, that is our friends or our relatives, do this, I tell you, it's so disgusting. And I have seen this from my school time. And the minute I used to, I had 3 friends, and you know, they would like, I would see them from far, they were like in a heated argument, and I was wondering, kya hua hoga? Chal, I'll go and help them and see what is the big issue about. Jaise wo log dekhte hai na ke she's coming, so they, because they knew my nature that I was very generous, to chup ho jate the. Main boli, are tum log ka mamla kya hai, wo to batao mujhe. But no, nahin, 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 kuch nahin tha, Samina, you don't bother, you will not understand. Aray, I said, what I will not understand, tell me what it was about. Nahin, forget it, we will sort it out. Toh late, wo time par toh mujhe malum hi nahin para, it was a mystery for me. But some other times, you know, some people told me in the class, and also I overheard them, that, you know, I was writing something or some assignment, and I heard them again arguing, and I kept quiet and I listened. I said, what are they saying? What do they fight for every day? Every day they are fighting for 2 rupees. I know, I know. I came to the bus, you didn't give me 2 rupees, and yesterday you didn't give me. And then, my God, I just looked at them, they clammed up again. And I said, what? And you know, you won't believe, I kept up their friendship, because of course you can't break, but I never dealt with them for any money matters. Thank you, Samina ji. Thank you for sharing your experience. So that is what, for us, 3 rupees matter nahi karta. But auto wala's ke liye, taxi wala's ke liye, 3 rupees bhi matter karta hai. इस 3 रुपए के लिए आपने 3 घंटों का सुकून चैन सब खत्म कर दिया. योर एनर्जी दैट इज वेस्टेड, योर टाइम इज वेस्टेड, ऑल दोज थिंग्स. सो वी एक्चुअली कॉल दोज मोमेंट्स टू आर सेल्फ, यू नो. और सबसे बड़ी बात, अगर आपको ध्यान हो, कोई गाड़ी, सपोज किसी गाड़ी लग गई, अब गाड़ी तो लग गई, अब तो लड़ लो. सो इट इज आवर चॉइस what to go ahead with. अभी मैं recently बात कर रही हूँ, मैं अपने सूट को एक करवा चौथ के लिए सूट बोला वगैरह, उसे मैंने दोपहर को बात करके आई एवरीथिंग. सो उसको कुछ ठीक कराने के लिए दिया था, उसने मेरे को ही asked me, मैंने कहा अच्छा कितने, मैं नहीं आ सकती, मेरा सेशन है, तो मैं अपने ड्राइवर को भेज देती हूँ. I sent the driver. तो ड्राइवर ने को उसने बोला 400 rupees. मैंने इतना तो काम ही नहीं था, तुम कितनी बात कर रहे हो. मैंने जस्ट इतना बोला, उसने बोला नहीं नहीं मैडम ये था. मैंने कहा ठीक है तुम खुश रहो, you take it on. त्योहार वाला दिन है, मुझे इतना वो क्या करना है. And you won't believe, I didn't say anything, I just blessed him. I said, okay, fine, whatever you feel, just take it on. And you won't believe, he took that much which I told him. I'm also respected, he's also respected. So why to waste so much of time on this? अरे उसने उसने बोला मैं तेरा time लगा, मैं okay time लगाया आपने, let it be. But I blessed him, okay fine,
गो हैड वट एवर यू वॉन्ट टू टेक इट ऑन जस्ट लेट इट ऑन मैंने 500 रुपए दिया आपने जो लेना है वो ले लो इट इज नॉट अबाउट दैट इट इज अबाउट योर मेंटल पीस एंड दैट पर्सन मेंटल पीस वॉट यू आर डूइंग यू आर क्रिएटिंग दोज कर्मा ऑफ अनहैप्पीनेस इन योर लाइफ यू नो और अगर एक तो चीज हुई उसके बाद 10 लोगों को आप वो सुनाओगे पता ऑटो वाला क्या हुआ मेरा ऐसे हो गया 10 लोग इकट्ठे हो गए ये हो गए एक को नहीं 10 लोगों को बताओगे व्हाट आर यू आर क्रिएटिंग दैट पैटर्न इन योर माइंड यू आर रिपीटिंग एंड रिपीटिंग एंड रिपीटिंग एंड रिपीटिंग यू आर क्रिएटिंग सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग अबाउट दैट मनी इट्स नॉट अबाउट दैट बट इट शोज व्हाट एटीट्यूड व्हाट यू आर क्रिएटिंग यू नो दैट वैल्यू ऑफ दैट मनी सो व्हाई टू डू दैट तो ये सारी चीज है बहुत छोटी सी चीज बट दैट इज व्हाट वी क्रिएट In fact, in our house is also what we do. Chai aayi, aapne chai. Chini kyun nahi dali iske andar? Main bol, kitni bari bola hai isme ek chamach chini dal do. Samajh aata? Ab us ek chamach chini mein ek ghante ki behas ho gayi. Uske badle mein aapne the chini kam pi, to aap agar pi sakte ho to shauk se pi lo ki chai bahut achhi hai. Chini nahi hai to chai bahut achhi hai. Nahi to utho, kitchen mein jao, ek chamach chini milao. और घोल के तसल्ली से पी जाओ अगर फिर भी नहीं पी जा रही तो चप्पल उठाओ चप्पल पहनो अपना चप्पल पहनो जूते पहने बाहर जाओ और अपना जाके कॉफी और अच्छी सी बड़ी सी चाय बाहर जाके पी लो घर में अशांति क्यों करनी है वाई टू स्पॉयल द फैमिलीज गेट टुगेदर आपकी फैमिली में पैसे टाइम नहीं होता किसी के पास सब लोग अलग अलग है एक छोटी सी चाय के पीछे सिमिलरली वेन वी आर हैविंग डिनर टुगेदर उस एक ती दो सब्जी बनी है एक में नमक ज्यादा हो गया या एक में नमक कम हो गया हम क्या करते हैं क्या बेकार से सब्जी बनाई एक इंसान ने कितने घंटे लगा के वो चीज बनाई है और आपके प्लेट पे परोस के दिया बट जस्ट बिकॉज ऑफ दैट और वो कितने नमक कितने का होगा 20 पैसे का नमक 30 पैसे का नमक अरे आप करोड़पति हो उसके मामले में उसके बदले में आप इतने प्रेशियस मोमेंट्स अपने वेस्ट कर देते हो इट्स नॉट गुड So just try to remember every moment is precious for you. We don't value those moments. When we are sitting with our families, that is valuable moment. When we are sitting in auto, that is valuable moment. Aap us jagah auto wali ki jagah pe aap kuch aur chant kar sakte the, kuch aur soch sakte the. Why don't we utilize that time instead of gossiping other things, gossiping about the people, gossiping about the thing, arguments. हम ये सब खुद इनवाइट करते हैं नथिंग एल्स कुछ नहीं हम ही इनवाइट करते हैं अच्छा अब ये देखो हैप्पीनेस के रीजंस क्या क्या होते हैं हैप्पीनेस कब आती है हैप्पीनेस हैप्पीनेस आती है हमारे हमारे ब्रेन में ये चार हार्मोन्स रिलीज होते हैं ये केमिकल्स रिलीज होते हैं जो हमारे को खुश रखते हैं कैसे कैसे खुश रखते हैं जैसे डोपामिन कब रिलीज होता है जब आपने कोई काम करा ओ यस आई डिड इट ये देखो मैं इतनी मुश्किल से काम किया बट मैंने किया आई डिड इट तो डोपामिन रिलीज होता है जब आप अपने लिए कोई केयर करते हो कोई अच्छा सा खाना खाते हो जब कुछ सेलिब्रेट कर रहे हो तो डोपामिन रिलीज होता है तो ये चार केमिकल्स ऐसे हैं जो हैप्पीनेस से कनेक्टेड है आप अपने डॉग के साथ खेल रहे हो दैट वो एम्पथी वो प्यार वो केयर बच्चे के साथ खेल रहे हो किसी का हाथ पकड़ रहे हो हग कर रहे हो कॉम्प्लीमेंट दे रहे हो फुल ऑफ ग्रेटिट्यूड है तो ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है और जब सेरोटोनिन कब रिलीज होता है जब आप मेडिटेट कर रहे हो ब्लिसफुल स्टेट में हो मेडिटेट कर रहे हो और वॉक कर रहे हो नेचर में स्विमिंग कर जब आप एक चीज को एंजॉय कर रहे हो तो बिना किसी सोच के आराम से रिलैक्सिंग मोड में तो सेरोटोनिन रिलीज होता है और एंडोर्फिन कब रिलीज होता है जब आप एक्सरसाइजेस करते हो लाफ्टर एक्सरसाइज कॉमेडी मूवी देखते हो डार्क चॉकलेट खाते हो सो दीज आर द थिंग्स विच हेल्प्स इन रिलीजिंग योर हैप्पीनेस का केमिकल तो हर चीज हमारे हाथ में ही है आई रियली वॉन्ट एवरीबडी टू डू वन स्मॉल एक्सरसाइज विद मी आर यू रेडी टू डू दैट लेट मी सी ओके कम ऑन सो ऑल ऑफ यू सिट स्ट्रेट स्पाइन सीधी रहे गर्दन सीधी रहे आंख बंद करेंगे और जैसे मैं बोलती जाऊंगी बिल्कुल वही सोचते जाना है ओके okay? So just sit straight, spine straight, right. नहीं आ रहा आधे कैसे भी कोई बात नहीं नहीं आ रहा कोई बात नहीं
यस स्पाइन स्ट्रेट. जैसे जैसे मैं जो जो बोलती जाऊंगी आपने बिल्कुल अपना स्टेट वैसे ही करते चले जाना है. ओके हैप्पी क्या आ रहा है दिमाग में? बोलना नहीं है सिर्फ सोचना है. एंगर एग्रेसिव फायर पीस लव रोमांस water sky earth universe enthusiastic sad anxiety depression love waterfall bubbles trees air love confidence deep breath meditation excited calm great rub your hands all of you and put it on your face great so how was the feeling how did you like the exercise who will share come on great okay jab maine love bola to kya hua magical okay relaxed wonderful awesome ओके सो कैन यू सी मैंने एंगर भी बोला मैंने लव भी बोला मैंने रिलैक्स भी बोला मैंने काम भी बोला मैंने एग्रेसिव भी बोला मैंने रोमांटिक भी बोला सब कुछ बोला मैंने इन फ्रैक्शन ऑफ अ सेकेंड यू चेंज्ड योर स्टेट राइट एक सेकेंड में चेंज किया अपने स्टेट
लव बोला तो सन की पिक्चर सामने आई, वेरी ट्रू. रोमांस बोला तो किसकी पिक्चर सामने आई? सीक्रेट है. ओके, गॉट इट, समझ आ गया. नहीं आई. ओके, अच्छा वो बताने वाली चीज नहीं है. ओके, अनमोल, गॉट इट. मेरे कहने का मतलब, शाहरुख खान का जो, यस गॉट इट. सो कहने का मतलब सिर्फ इतना है, इट इज एवरीथिंग इज इन आवर माइंड, दैट इफ वी कंट्रोल आवर माइंड तो सब कुछ कर सकते हैं. अगर हम कंट्रोल नहीं करेंगे तो कुछ नहीं होगा. सिर्फ अरे कुछ ये ले गया मेरा, ये हो गया मेरा, क्योंकि आप बार बार अपने उस अनहैप्पी मोमेंट को बोलते रहते हो और वो माइंड अपसेट होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है. अच्छा क्या होगा अगर आप एक घोड़े पे बैठ जाओ, ओके, उसकी लगाम नहीं है और घोड़ा भागता जा रहा है, तो कहां जाएगा घोड़ा, कहां जाएगा घोड़ा बताओ? घोड़ा कहां जाएगा? Nowhere, actually nowhere. कहीं तो भागता जाएगा, कोई कोई एम नहीं है, कोई गोल नहीं है, कुछ नहीं, कहीं भी भाग लेगा वो. तो वही हम बैठे हैं, हम अपनी जिंदगी में, हमारा अगर कोई मकसद नहीं है, गोल नहीं है, कुछ नहीं, तो हम ऐसे घोड़े पे बैठे हैं जो सरकट भोगता चला जा रहा है, पता नहीं कहाँ भाग रहा है. और जब हम उस घोड़े की लगाम को पकड़ते हैं और उसको अपने तरीके से भगाते हैं, तो वो वहीं जाएगा जहां उसको जाना है अपनी मर्जी से, राइट? सो जब अब जहां आप कहोगे उस घोड़े को कि जंप, तो वो जंप भी करके आगे तक जाएगा. अगर एक गड्ढा आ गया, सपोज अगर आपने कहा जंप, तो वो जंप करके गड्ढे को पार कर जाएगा. फिर आपने उसको आगे फिर भगाया भगाया भगाया, उसने फिर गड्ढा आया, जंप, वो फिर आगे जाएगा. फिर आपने उसको भगाया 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 भगाया, जंप, वो फिर आगे जाएगा. अब एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि जब गड्ढा आएगा, आप नहीं भी बोलोगे तो वो जंप कर जाएगा, बिकॉज योर लाइफ इज इन योर कंट्रोल, योर घोड़ा इज इन योर कंट्रोल. सो इट मैटर्स ऑन यू व्हाट यू टेक इट ऑन. ठीक है, सो दैट इज व्हाट आई वॉज सेइंग, कि आपके पर डिपेंड करता है कि ये केमिकल रिलीज कब करने हैं. फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड लगता है, फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड अपने आप को उस स्टेट से दूसरे स्टेट पे आने के लिए. वही ब्रेक करेंगे हम अपनी लिमिट, वही यही चीजें हमें रोक देती हैं. क्या रोक देता है? सर्कमस्टांसेस रोक देती है, रिलेशंस रोक देते हैं, रिलेटिव्स रोक देते हैं, बिकॉज हम सुन लेते हैं और अपने आप को उस मोड में ले जाते हैं, राइट? सो लेट अस ट्राई टू बी हैप्पी. हाउ वी आर गोइंग टू बी हैप्पी? सो आई विल शो यू वन वीडियो, और उसको देखने के बाद मुझे बताना कि आप क्या सोचते हैं इसके बारे में. और वो वीडियो लॉर्ड कृष्णा की है. जस्ट से And this will give you all your answers. Just tell me whether you can see it or not. You can see it? All of you can see this? Yes. Okay. Thank you. So anybody wants to share anything?
Yes, life is actually beautiful. The only thing is we make it complicated. Whatever comes to us, accept it with your open arms. All of you, please open your arms like this. Come on, open your arms. And say, I am open and receptive. Come on, repeat after me. I am open and receptive for all the goods, abundance, and prosperity in the universe. I am open and receptive for all the goods, abundance, and prosperity in the universe. I'm receiving it. I'm receiving it. I'm receiving it. Thank you. Thank you. Thank you. Great. So you have told the universe, whatever it is, I am accepting it. It is my choice. Take everything as a prasad. Whether it comes this way or that way, you are getting it. Bahut lucky hote hain wo log jinko milta hai. Chahe wo unhappiness ho, chahe wo happiness ho, chahe wo failure ho, chahe wo success ho. Accept it with grace. That is the power of universe. It is giving it to you. The more you give, jis cheez ko aap universe ko dete chale jaoge, universe aapko deta chala jayega. Ye universe ka promise hai. 100% promise hai. जहां आप क्रिप करते जाओगे ये ठीक नहीं चल रहा, ये रिलेशनशिप खराब है, ये मेरे से ठीक से बात नहीं करता, ये ऐसे नहीं करता, भगवान जी ऐसे करके बैठे हैं, आप बोलोगे ये मेरे से बात नहीं करता, बहुत बदतमीज है, तथास्तु, तो आपकी जिंदगी में सब बकवास आना शुरू हो जाएगा. माई लाइफ इज ब्यूटिफुल, तथास्तु, आपकी जिंदगी ब्यूटिफुल होनी शुरू हो जाएगी. आई एम हैप्पी एंड माई लाइफ इज हैप्पी, तथास्तु, आपकी लाइफ हैप्पी होनी शुरू हो जाएगी. दैट इज वॉट इट इज एंड इट इज जस्ट द मिरर इमेज. वॉट एवर यू आर गेटिंग इज योर कर्मा, योर थिंग. व्हेन यू स्टार्ट, अच्छा एक चीज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बताती हूं. ये ग्लास है, ये एक बॉटल है, ठीक है. मैंने सबसे पहले इस बॉटल में एक यहां पे भर दिया, मैंने सबसे पहले मैंने यहाँ भरा पानी, यानी कि मैं बहुत अच्छे अच्छे कर्म करती रही तो वो पानी, यानी कि ये जार आपकी लाइफ है. इस लाइफ के अंदर मैंने अच्छे काम किए, सबको सर्व किया, सबका केयर किया, तो मेरे अच्छे कर्म इसके अंदर भरते चले गए, भरते चले गए, भरते चले गए, भरते चले गए, भरते चले गए. राइट नाउ अब मैंने कुछ गलत भी हो गया मेरे से, जब मेरे से कुछ गलत हो गया तो वो मैंने ऊपर, वो ऊपर आ गया, ठीक है. अब वो ब्लू कलर से दिख रहा है आपको और नीचे जो है व्हाइट कलर का, मेरा अच्छे कर्म दिख रहे हैं और ऊपर मेरे बुरे कर्म दिख रहे हैं. हर इंसान से कुछ कुछ गलती हो जाती है, राइट. और यहाँ पे नीचे टैप लगा हुआ है, आपकी लाइफ का टैप. तो आपके सिचुएशंस, जब ये व्हाइट पानी है तब तक आपको अच्छा अच्छा आता रहा, जैसे ही ब्लू नीचे पहुंचेगा, ब्लू से नीचे निकलना शुरू होगा, दैट मीन्स दैट इज द रिजल्ट ऑफ योर बैड कर्मा. तो जो भी आपकी जिंदगी में हो रहा है वो आप ही का क्रिएट किया हुआ है. बट डोंट वरी, फिर अच्छा आएगा, बिकॉज व्हेन यू क्रिएट गुड यू विल गेट गुड. जो पहले किया था, जो था वो है, माफ करते जाओ और आगे चलते चले जाओ. टेक एवरीथिंग एज अ चैलेंज, एज एन अपॉर्चुनिटी टू ग्रो योरसेल्फ एंड कीप योरसेल्फ हैप्पी ऑल द टाइम, राइट. ऑलवेज रिमेंबर, If you want good, do good for people. हर चीज में सुंदरता देखो, आंखों से देखो तो अच्छा देखो, कानों से सुनो तो अच्छा सुनो, मुंह से बोलो तो अच्छा बोलो. अच्छा का मतलब, अच्छे की डेफिनेशन क्या है? That gives you happiness. वो सुनो जो आपको blissful state देता है, वो देखो जो आपको कंफर्टेबल देता है, वो बोलो जो आपको खुशी देता है. सो दैट मीन्स एवरी, ऑल द सेंसेस आर इन्वॉल्व टू क्रिएट द हैप्पीनेस इन योर लाइफ, राइट. सो लेट अस मूव अहेड.
where is my slide gone? Just a sec. So we are responsible for our to create happiness. तो आज मैं आपको कुछ ऐसी techniques बताने जा रही हूँ जो कि आप अपनी responsibility खुद लोगे तो देखो आपकी life बहुत ही beautiful होती चली जाएगी. और वो भी depend करता है कि आप कैसे करते हो. ठीक है. So let us move ahead. So सबसे पहला gratitude. Gratitude means whatever you have, say thank you to God. Thank you, thank you, thank you. और हर relationship को flourish करने वाला gratitude है. Remember, no blame game. No blame, no criticism, no complaints. ये तीन C's से तो दूर भाग जाओ. No criticism, no comparison, no complaints. अपने आप को कंपेयर मत करो कि उसके पास गाड़ी इतनी बड़ी है, मेरे पास इतनी छोटी है. कंपेयर करने के बजाय उसकी तारीफ करो, सो दैट यू अट्रैक्ट दोज वाइब्रेशंस इनटू योर लाइफ. क्रिटिसिज्म बंद कर दोगे तो आपका ग्रैटिट्यूड का पाला बढ़ता जाएगा एंड यू विल अट्रैक्ट मेनी मोर थिंग्स. आपकी हैप्पीनेस खत्म हो जाएगी बिकॉज यू हैव लॉट्स ऑफ एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम द पीपल. स्टॉप एक्सपेक्टिंग, स्टार्ट गिविंग. द मोर यू गिव, यू विल रिसीव मोर. You start respecting yourself, you will get respect from people. You start appreciating yourself, you get appreciation from the people. तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप आगे क्या करना चाहते हो, क्या नहीं करना चाहते. Right? Okay. Next. हम justify तो करते रहते हैं. ये ऐसे हुआ, पता है मैं ही चाहता तो नहीं था लेकिन ये ऐसे हुआ. Stop justifying. उससे कोई result नहीं निकलने वाला. आपके reason से कोई result नहीं निकलने वाला. इसलिए हर चीज को जस्टिफाई करना बंद कर दो और कुछ नया क्रिएट करते चले जाओ. और क्रिएट करते जाओ और हर चीज की पॉसिबिलिटी क्रिएट करो. हर सिचुएशन में पॉसिबिलिटी क्रिएट करो. और जब पॉसिबिलिटी क्रिएट करना सीख जाओगे ना, आप एफिशिएंट बनना शुरू हो जाओगे. और हर सक्सेसफुल इंसान पॉसिबिलिटी क्रिएट करता है हर मोमेंट पे, हर डे पे. और बिलीव मी, एवरी मोमेंट, एवरी सेकेंड आपकी हाथों की लाइनें चेंज होती हैं. एवरी सेकेंड, एवरी मोमेंट. जब दुर्योधन पैदा हुआ तो धृतराष्ट्र ने बड़े बड़े प्रीस्ट, बड़े गुरु महात्मा सबको बुलाया. बोला ये मेरा पुत्र है, इसकी बताइए कि इसका किस्मत में क्या लिखा है. कि इसका तो राजयोग लिखा है, ये तो इतना अच्छा राजा बनेगा, ये तो ऐसे होगा, ऐसे होगा. धृतराष्ट्र वॉज वेरी हैप्पी कि मेरा पुत्र राज करेगा. लेकिन उसने अपने कर्मों से, अपने नेगेटिव थिंकिंग से, अपनी स्ट्रैटेजी से अपने कर्म को ही, अपनी किस्मत को ही बदल दिया. सो रिमेंबर, यू कैन क्रिएट योर ओन डेस्टिनी. डिपेंड्स ऑन यू हाउ यू क्रिएट इट. आप जितना शुक्राना करोगे, जो आपके पास है बस उसका शुक्राना करते चले जाओ. जो आ रहा है एक्सेप्ट करो एंड बी हैप्पी. मैं ये नहीं कहती हूँ गुस्सा नहीं आएगा, गुस्सा भी आएगा बिकॉज वी आर कंडीशन्ड, वी आर ह्यूमन बीइंग्स, गुस्सा भी आएगा. बट हाउ फास्ट यू कम आउट ऑफ इट, दैट मेक्स अ डिफरेंस. राइट? यस. सो ये डिपेंड करता है हाउ टू बी हैप्पी. अब हमें खुश रहने के कुछ तरीके मैं बताती हूँ जो कि आपको. पहली बात, वी आर इन चार्ज ऑफ आवर हैप्पीनेस. हम लोग इन चार्ज है अपने हैप्पीनेस के. तो हमें हैप्पीनेस कैसे क्रिएट करनी है ये हम ही जानते हैं. आज आप ये जो लेके जाओगे, आपने अपनी जिंदगी में अमल कर लिया ना, तो मेरे से बड़ी खुशी किसी को नहीं मिलेगी, बता रही हूँ मैं. आई एम हेयर टू ट्रांसफॉर्म यू ऑल पीपल. वी स्टार्टेड दिस सीरीज जस्ट टू सर्व पीपल. क्योंकि हम देख रहे हैं बहुत सफरिंग हो रही है, बहुत परेशान हो रही है. एटलीस्ट अगर हम हमारे इस छोटे से इनिशिएटिव से अगर जिंदगी में डिफरेंस क्रिएट करता है तो वी आर सो ब्लेस्ड कि हमने ये कुछ काम शुरू किया. राइट? सो इनफैक्ट हैप्पीनेस कम्स फ्रॉम विद इन. हैप्पीनेस कहीं बाहर से नहीं आती, अंदर से आती है. अभी ये जो मैंने एक्सरसाइज कराई छोटी सी, ये एक्सरसाइज बताती है आपको एक फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के अंदर आप अपने बुरे मूड को अच्छे मूड में चेंज कर सकते हो.
वो आपके हाथ में है। तो ये एक्सरसाइज आपको ये दिखाती है, राइट? तो हैप्पीनेस कहां से है? आपके अंदर से आती है, राइट? नेक्स्ट, चूज टू बी हैप्पी, ऑलवेज चूज टू बी हैप्पी। कुछ टूट गया, ओ वाओ, अब मेरे को नया मिलेगा। एक मौका ढूंढो, हर चीज को ब्यूटीफुल नजरों से देखो, हर चीज में ब्यूटी ढूंढो, हर चीज के अंदर सुंदरता खोजने की कोशिश करो, हर सिचुएशन के अंदर पॉजिटिविटी निकालने की कोशिश करो। पता नहीं है मेरे साथ ही क्यों होता है, वो बोलना बंद करो, अरे यार मेरे साथ होता है तो मैं ग्रो करता हूं, मेरे साथ होता है तो मैं ऐसे जाता हूं। That is what you need to create. Create the possibility every time. Every time. Right? Happiness is a choice. And it is in you. You have to create that choice. You are the creator of your life. Our choice to be happy no matter what life presents to us. Whether life present to us mud, whether life present to us diamond, whether life present to us anything. हम मिट्टी में, मिट्टी से बनकर आए हैं और मिट्टी में ही मिल जाएंगे, कुछ अपने हाथ में नहीं है। तो आप खाली हाथ आए थे और खाली हाथ जाओगे, तो कहीं भी अटैचमेंट होने की जरूरत नहीं है। सो चूज टू बी हैप्पी, लाइफ वट एवर गिव्स, थैंक यू सो मच, यू आर लेटिंग मी ग्रो, सो आई विल ग्रो। एंड इट इज द एटीट्यूड ऑफ माइंड, अपने माइंड, बस आपका सब कुछ ये माइंड है। यहाँ पे सिचुएशंस आती जा रही है, प्रोसेसिंग यहीं पे हो रही है। इस प्रोसेसिंग में अगर आपने पॉजिटिव एटीट्यूड डाल दिया तो बस बल्ले बल्ले है, राइट? हैप्पी पीपल फोकस ऑन व्हाट यू दे हैव। मेरे पास जो है ना, मैं उसमें बहुत खुश हूं, जो नहीं है वो आ जाएगा। हैव दैट एटीट्यूड, मेरे पास रोल्स रॉयस नहीं है, आएगी। अरे मैंने टच कर लिया, अब आएगी। अब मेरे पड़ोसी के पास आएगी, मेरे पास तो 100% आएगी। Have that kind of attitude. तो देखो कैसे unhappy people focus on missing. मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, अरे ये आएगा मेरे पास, और जरूर आएगा। Have that time. Comparison करके नहीं, criticize करके नहीं, complain करके नहीं, choose करके, this is my dream, I get this. अभी तक आपको जो मिला है ना, वो आप ही की choice है। अगर आप क्रिप करोगे कुछ नहीं मिलेगा, डिमांड करोगे सब कुछ मिलेगा, उस विश्वास से कि मिलेगा यूनिवर्स से। यूनिवर्स कहता है तथास्तु, मुझे एक बंगलो चाहिए तथास्तु, मुझे ये चाहिए तथास्तु। क्रिएट दोस सर्कमस्टेंसेस, यू विल गेट दैट। वंस यू रिप्लेस द नेगेटिव थॉट्स विद द पॉजिटिव वन, यू विल गेट द पॉजिटिव रिजल्ट्स, बिकॉज आपका ऑरा पॉजिटिव है, इट विल अट्रैक्ट पॉजिटिव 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 पॉजिटिव। ओके, the happiness of your life depends on the quality of your thoughts. aapke upar depend karta hai ye hazaron 40,000 thoughts hamare dimag mein aati. now which to throw out, I'm telling you, ek choti si exercise karenge. jab raat ko sote hai na, bahut sara dimag mein aaj ye galat hua, ye hua, ye hua, ye hua, jo over bombarded hote ho na aapka mind, kaise karna hai? haath dekho, sab aise rakho, haath apna haath rakho aise jaise aapne cup pakad rakha hai. पकड़ो कप को, जहां एक्स्ट्रा थॉट से इसमें डालते चले जाओ। कम ऑन, पुट इट एंड रिलीज। दिस इज सच अ ब्यूटीफुल एक्सरसाइज कि आप रिलीज कर सकते हो, राइट? सो इट इज अप टू यू। सो बी ग्रेटफुल एंड बी हैप्पी हर टाइम। जब तक See, आप खुश रहोगे, आपके आसपास वाले खुश रहेंगे, खुद खुश रहो, स्प्रेड हैप्पीनेस। एक और बात बता दूं, अगर आप जिंदगी भर यंग रहना चाहते हो ना, यूथफुल रहना चाहते हो ना, खुल के हंसो, दिल खोल के हंसो, खुद भी हंसो, दूसरों को भी हंसाओ। वेन यू आर हैप्पी यू आर यंग, नहीं तो जब गुस्से में बैठे हो ना, यहाँ पे ना लाइनें पड़ जाती है इधर, तो सारा टाइम गुस्से में ही रहते हो ऐसे करके। वो वाले छोटा सा डॉगी देखा, पग उसकी सारी यहाँ पे, वो सारा ऐसे लगा गुस्से में ही बैठा हुआ है। वो क्यूट लगता है, बट इंसान क्यूट नहीं लगते, इंसान गुस्से वाले ही लगते हैं। तो हर टाइम जितना खुश रहोगे, लोग खुश रहेंगे, आपका ऑरा खुश रहेगा, आपके आसपास सब खुश रहेगा। दैट इज हाउ यू नीड टू क्रिएट फॉर व्हाट यू हैव। ग्रैटिट्यूड इज द की टू हैप्पीनेस। सो व्हेन यू आर हैप्पी व्हाट यू हैव, यू विल क्रिएट हैप्पीनेस।
अब सबसे बड़ा पॉइंट, हाउ टू फिनिश अ डे, अपना दिन, पूरा दिन में कुछ भी हुआ हो कोई बात नहीं, जब आप बेड पे लेटते हो ना, ये तीन चार चीजें कर लो, देखो कि आपकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहेगा. सो हाउ यू कैन क्रिएट योर डे एंड नाइट, प्लीज रिपीट द रिलीज वाली एक्सरसाइज. प्रतिभा, ओके, आई डू दैट. यू टेक दिस हैंड एज अ कप, एंड व्हेन देयर आर सो मेनी थॉट्स गोइंग ऑन, यू नो, जब टेंशन होनी शुरू हो जाए, प्रेशर होना शुरू हो जाए, अपने हाथ ऐसे उठाओ, ये थॉट्स उठाया कप में डाल दिया, ये थॉट्स यहां से उठाया कप में डाल दिया, ये थॉट्स यहां से उठाया कप में डाल दिया, एंड आई एम रिलैक्स्ड, आई एम हैप्पी, आई एम रिलैक्स्ड, आई एम रिलैक्स्ड, आई एम रिलैक्स्ड, एंड रिलीज इट टू द यूनिवर्स. आपका माइंड एकदम काम हो जाएगा और रिलैक्स हो जाएगा. अभी भी हो गया होगा अगर अभी किसी ने तरीके से किया तो. It's a very effective exercise. And this exercise we can do any time of the day, like whenever you're feeling. Any time. No hard and fast rule. Any time. Thank you. Okay. Next, always remember to fall asleep with a dream, wake up with a purpose. Always remember. मैं एक बात बताऊँ. हमारा unhappy रहने का एक ये भी है कि हमारी ज़िंदगी का कोई aim नहीं है. कोई aim बना लो. मैं अपने गली में चार कुत्तों को खाना खिलाऊंगी, मैं इन प्लांट्स का देखभाल करूंगी. एक एम बना लो यार, कोई एम बना लो जो आप कंसिस्टेंटली करो, सो दैट यू हैव सम वर्क टू डू फॉर द पीपल, फॉर द सोसाइटी. मैं आज पार्क में 5 मिनट के लिए जाओ, 5 मिनट में 4 पेड़ों को टच करके थैंक यू करके आ जाना. ब्यूटिफुल एक्सरसाइज. एक कंसिस्टेंट एक हैबिट बना लो, टच करो, थैंक यू, आई लव यू. देखो कैसे किस्मत नहीं आपकी पलटती. मैं प्रॉमिस करती हूँ, जो जो टेक्निक्स मैं बता रही हूँ आप करोगे ना, 1 महीने के बाद आपकी जिंदगी पलट जाएगी, बता रही हूँ मैं आपको, अगर आप करोगे तो. क्योंकि बिल्कुल मैं प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस देती हूँ, मैं कभी हवा में बातें नहीं करती हूँ. राइट, हाँ, 100% गौशाला में, यस, दैट इज ऑस्पिशियस थिंग टू डू. No matter how hard things were today, आज जो मर्जी किसी ने, बॉस ने गुस्सा किया हो, इसने गुस्सा किया हो, उसने गुस्सा किया हो, कोई फर्क नहीं पड़ता. हर इंसान से गलती होती है, अपने आप को माफ कर दो और मॉर्निंग में फ्रेश माइंड से चलो. किसी ने थप्पड़ मारा हो, किसी ने अब्यूज किया हो, कोई बात नहीं, आई एम सॉरी, प्लीज फॉरगिव मी, थैंक्स एंड आई लव यू. और कल एक नए दिमाग से नई शुरुआत करो, ये मत सोचो. सी, बहुत छोटी सी बात है, एक इंसान बैंक से पैसे लेके जा रहा था और उसके बैग के अंदर 83,400 रुपीस थे. तो किसी चोर उसको फॉलो करता रहा और उससे पैसे खींचने की कोशिश की, छीना झपटी करते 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 उसने पैसे बचा लिए 400 रुपीस, फिर भी वो लेके भाग गया. अब उस इंसान के पास 2 ऑप्शंस है, या तो वो 400 के पीछे भागे, ठीक है, और वहां बैठ के रोता रहे, मेरे 400 रुपए चले गए, और या फिर 83,000 को लेके सीधा घर आ जाए. विच ऑप्शन इज बेटर, टेल मी, बताओ कौन सा ऑप्शन बेटर है. 83 ना, यस. Yes, तो कहने का मतलब है 83,400 सेकेंड्स होते हैं पूरे दिन के अंदर. अगर 400 सेकेंड्स आपके किसी चीज में खराब होते हैं तो बाकी दिन तो मत बर्बाद करो. वो निकल गया, उसको माफ करके छोड़ दो और आप बाकी इंजॉय करो. आज मेरे हस्बैंड ने मुझे ना ऐसे करके बोल दिया. अब वही बात एक सहेली, दूसरी सहेली, तीसरी सहेली, चौथी सहेली, अरे छे, वो एपिसोड एक बार हुआ और आपने 10 बार रिपीट कर लिया अपने बाकी फ्रेंड सर्कल में. हु इज क्रिएटिंग द अनहैप्पीनेस? यू आर क्रिएटिंग द अनहैप्पीनेस, राइट? सो डोंट डू दैट. गया गया, हो गया, मोमेंट पास्ट कहां है देखो जरा, कहां है, कोई पास्ट दिख रहा है तुमको? कहीं पास्ट कुछ दिख रहा है? कुछ पास्ट नहीं है. उसने मेरे को गाली दी थी, अरे दी थी, थी, हो गया काम. यू नेवर नो क्या सर्कमस्टांसेस थे उसके, क्या प्रॉब्लम्स थी, क्या सिचुएशन थी. उसने जो कह दिया वो कह दिया, बट आप उसको पकड़ के बैठे हो. रिलीज इट, माफ कर दो उसको, इंसान है, हम भी इंसान है, वो भी इंसान है,
राइट, माफ कर दो. अवॉइड नेगेटिव थॉट्स, डोंट ड्वेल इन द पास्ट, फॉरगिव योरसेल्फ फॉर योर मिस्टेक. खुद हमसे भी इंसान है, हो गई गलती यार, माफ कर दो, हो गया. माफी मांगने से आप छोटे नहीं हो जाते. यू केयर फॉर रिलेशनशिप्स, दैट शोज आपके लिए रिलेशनशिप्स कितने इंपॉर्टेंट है. कोई बात नहीं, रिलेशनशिप इंपॉर्टेंट है ना, माफी मांग लो, कोई बात नहीं. ऑलवेज रिमेंबर वॉट यू थिंक अबाउट द रिलेशनशिप, रिलेशनशिप बिकम्स दैट. इफ यू से माई रिलेशनशिप इज ब्यूटिफुल, इट इज ब्यूटिफुल. माई रिलेशनशिप इज बिल्कुल, मेरे कोई हमारी आपस में बातचीत नहीं है, वी डोंट टॉक टू ईच अदर. जितनी बार बोलोगे ना, उतनी बार भगवान तथास्तु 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 तथास्तु, और वैसे ही होता चला जाएगा. एवरी डे व्हेन यू से आई हैव अ वंडरफुल रिलेशनशिप विद माय सन, आई हैव अ वंडरफुल रिलेशनशिप विद माय हस्बैंड, चाहे हो चाहे ना हो, फेक इट टिल यू मेक इट, एंड बिलीव मी इन 10 डेज यू सी द डिफरेंस, दे विल स्टार्ट डूइंग इट. ओके, दैट इज व्हाट इट इज. Worrying doesn't take away tomorrow's troubles, it takes away today's peace. Kal ki chinta tumhari aaj ke peace ko hatati hai. Okay, so let's see, let me show, tell you few techniques of, you know, how you can create happiness. Mind declutter, ye ek technique hai. Raat ko sone se pehle copy pencil nikalo, jo dimag mein aapke aa raha hai, किसी के बारे में गलत आ रहा है, ठीक आ रहा है, लिखते चले जाओ, लिखते चले जाओ, लिखते चले जाओ, लिखते चले जाओ, लिखते चले जाओ. उसमें से कोई काम की चीजें उसको टिक मार्क कर लो, जो काम की चीजें नहीं उस पेपर को फाड़ के जला दो. दिस इज कॉल्ड अ माइंड डीक्लटर. तो आपके माइंड से सारा कूड़ा कटकर चला गया. ऐसे वाला भी कर सकते हो, पर ऐसे वाला भी कर सकते हो, दोनों कर सकते हो. सेकेंड टेक्निक आती है डीप ब्रीदिंग. डीप ब्रीदिंग आपने करनी है, आप सांस लो, होल्ड करो और 100 रिवर्स काउंटिंग में लॉन्ग लॉन्ग ब्रीदिंग. पहले 10 काउंटिंग की ब्रीदिंग में ब्रीद आउट करो, फिर 15 काउंटिंग में ब्रीद आउट करो, फिर 20 काउंटिंग में, तो आप देखोगे यू विल बी कंप्लीटली रिलैक्स्ड. और रात को सोते टाइम करोगे तो इतनी जल्दी नींद भी आ जाएगी. तीसरी टेक्निक, बाहर चले जाओ, पार्क में चले जाओ, नेचर को चले जाओ, ट्रीज को चले जाओ, ट्रीज को हग कर लो, ट्रीज को अप्रिशिएट करो, एयर को अप्रिशिएट करो, शो ग्रैटिट्यूड टू ईच एंड एवरी नेचुरल रिसोर्स, वो चेंज हो जाएगा. यू विल सी दैट यू फील बेटर, तो हैप्पीनेस अपने आप आ जाएगी. चेंज स्टेट, अपने आप का चेंज स्टेट. देखो अच्छा, देखो सुनो अच्छा, सुनो अच्छा, बोलो. व्हेन यू चेंज दीज स्टेट्स यू विल ऑटोमेटिकली चेंज दिस सेंस ऑर्गन्स. चेंज स्टेट, मेरा गुस्से में बैठी हुई हो ना तो आप बोलो I am sitting as if I am happy. तो आपकी body posture happy हो गया. I am sitting, I am breathing as if I am happy. You are breathing as if you are happy. I am thinking as I am happy. Slowly and steadily, when you breathe and you say all these things, you change the state to the happy. And affirmations, I am happy and I am healthy, I am calm, I am in blissful state. And take 3-4 breathings. And it will be changed, right? So these are the few techniques which takes you to the happiness thing. Next session hamara 27th October ko hai, aur uska naam hai Magical Power of Love. Love sirf ek hi love nahi hota, love aapke parents ka bhi hota hai, other relatives ka bhi hota hai, friends ka bhi hota hai. It's a very good topic. And that is what it is. Anybody would like to ask anything, the platform is open for. I took a little bit extra time, but I really want, anybody wants to ask anything, you're most welcome. Yes. I want to say something. Yes, Bela. लाइफ में कभी ऐसी सिचुएशंस एकदम से आ जाती हैं, एवरीथिंग इज टोटली फाइन, ब्यूटीफुल, यू नो, हैपनिंग एज पर योर चॉइस, एंड सडनली समथिंग हैपेंस कि यू नो यू गेट डिस्टर्ब्ड, और किसी ने कुछ बोला, या मतलब ऐसी सिचुएशन आ गई कि हम सपोज मैंने एक बहुत मेहनत से अपना घर बनाया और मुझे वो बिकॉज ऑफ दैट सम रीजन आई हैव टू सेल दैट, आई डोंट वांट टू, इट इज हर्टिंग मी. तो बहुत फील, आपकी मेहनत की पूरी जिंदगी का सपना है आपने, यू नो यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग. वो उस सिचुएशन में यू नो हाउ टू
कितना भी मैं ग्रेटिट्यूड कर रही हूँ या मैं कितना भी कुछ कर रही हूँ, मतलब इट्स बीन आई बीन डूइंग दैट बट आई एम नॉट एबल टू ओवरकम दैट. वो एक पेन समवेयर इन माय माइंड, समवेयर इन माय हेल्थ, एवरीवेयर इन माय बॉडी इट इज पेनिंग मी. यस. सो हाउ टू हाउ टू कम मेहनत से करा है ना, बहुत मेहनत से एक एक चीज लगाई, एक एक चीज की. एग्जैक्टली. या आई गॉट इट. सो हाउ टू ओवरकम दैट, उसके लिए क्या हम इंस्टेंटली, जैसे हम अभी सब कुछ करते हैं, यू नो, फॉरगिवनेस कर रहे हैं और ग्रेटिट्यूड कर रहे हैं, बेस्ट फ्यूचर, बेस्ट नेक्स्ट जो हम इसके बाद का जो स्टेप है उसके लिए भी बहुत अच्छा विजुलाइज कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बट स्टिल समवेयर बैक ऑफ द माइंड इट इज देयर कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा. ये बहुत you know? ये एक it is again a kind of riddle, I would say. somehow it is. you are, I think you are the guru. You can definitely help on that. Oh yes. Now shall I? Yes, yes, please. हाँ. पहली बात, एक गांठ सबके लिए, ये वाली बात, एक गांठ बांध लो. जो आप आए थे, आपके हाथ में कुछ नहीं था, right? Right. आपने बड़ी मेहनत करी, कमाया, आपने सब कुछ किया, एवरीथिंग. नाउ व्हाटएवर इज बीइंग गिवन, इट इज गिवन बाय द यूनिवर्स. चैनल्स कुड बी एनीथिंग, चैनल्स कुड बी ए बी सी डी ई ई एफ जी एच, कुछ भी हो सकता है. सो डोंट अटैच टू द मटेरियलिस्टिक थिंग्स. आपने ये बनाया ना, अगला जो बनेगा ना, इससे मल्टीपल टाइम्स बनेगा, आई प्रोमिस यू. डोंट गेट अटैच टू इट. करा, आपने मेहनत करी, कोई नहीं, आपने ले लिया ना ईश्वर, कोई नहीं, अब मुझे इससे डबल वाला दोगे आप. हैव दैट कॉन्फिडेंस एंड यू विल सी इन नो टाइम यू विल बिल्ड मल्टीपल देन दैट, आई प्रॉमिस यू. थैंक यू सो मच. यूनिवर्स गिव्स, यूनिवर्स टेक्स. इट इज टेकन बाय द यूनिवर्स, नोबडी एल्स. नाम आ जाते हैं उन लोगों के, हम उस नाम को पकड़ लेते हैं, देने वाला वो है. गॉट इट. गुड जो अभी हो रहा है वो भी अच्छे के लिए हो रहा है, जो आगे होगा वो भी अच्छे के लिए होगा, जो पहले हुआ वो भी अच्छे के लिए हुआ है. वी मे और मे नॉट अंडरस्टैंड इट एट दिस प्रेजेंट मोमेंट, बट if you go to a past life, to your life, what has ever happened earlier in your life also, there will be so very many moments when you have thought that the things have not happened the way that you want to, but they're happening and you are sad about them, but probably 5 years, 10 years down the line, you are very happy. Bahut acha hua, wo nahi hua tha. It did not go the way that I wanted, because what you have got today is what you had not expected. Maybe 10 years ago, maybe 15 years ago, but you've got it. So whatever is happening, it may be an opportunity for you to, as Monica rightly said, it is an opportunity for you, maybe to get a better thing, maybe a bigger thing is in store for you. And always remember, when you are thank you so much, sir. Targeting you. Something, when you are targeting something, it is not about achieving that thing. It is not about achieving. You, मुझे मिल गया. It is about the journey from where you started till this. That matters, Bela ji. आपके पास सब कुछ मिलेगा. I promise you, you will get a thing multiple than this thing. God bless. Wow. I have logged it in my heart, and I'm sure. I'm sitting in front of the moon, and I am visualizing. Yes, yes, yes. Yes, sure. You get it. जो भी आपके मन में ग्रज है, आई एम टेलिंग यू, जो भी आपके मन में ग्रज है, राइट इट ऑन अ पीस ऑफ अ पेपर एंड बर्न इट टूडे. आज के बाद वो दोबारा आएगा ही नहीं आपके दिमाग में. श्योर. ऑल द बेस्ट. थैंक यू सो मच. थैंक यू. ऑल द बेस्ट. थैंक यू. एनीबडी एल्स?
Anybody else? Or we can wind up. Anybody has to say anything? Any feedback? Okay. Just one liner. What is your takeaway from today's session? Come on, one by one. I want everybody to answer. One liner. Happiness is a choice. Yo. You are the creator of your lives. Yes, Sujata. Great. Happiness is our own creation. Yes. Come on. You can change any situation instantly by just your thoughts. Actually, yes, Bela. Yes, yes, yes. I was going to say the same thing. Thank you. Thank you so much. Harita. You through create your destiny. Okay, Dr. Atish. We are creator of our own life. Yes. Be grateful. Be grateful. Wonderful. Shailender ji. Thoughts. Okay. Pratibha, Reshmi, Vishakha. Be happy with what you have. Actually, thank you, Shailender ji. Thank you. Vandana. Your state is in your hands. Actually, see, hum sunte hain lekin implement nahi karte, but just try to. जितनी स्ट्रैटेजीज मैंने बताई हैं उसमें से एक चूज करो एंड डू इट रेगुलरली यू विल सी द डिफरेंस ग्रेट हैप्पीनेस इनसाइड अस यस जगदीश जी वेरी वेरी गुड समीना सारिका बी हैप्पी life is bliss. And if you are on that path, you know, nothing can shake you. Yes. Nothing can put a detriment, whether it's sadness or that, because you spring back with hope. Yes. Thank you. Thank you for sharing that. Sarika, live present moments and prepare for future without any fear. Yes. Great. Thank you so much. भगवान आपकी हर प्रेयर सुनता है यस कमलजीत वेरी वेरी गुड आपकी आवाज बहुत खूबसूरत है थैंक यू सो मच थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस थैंक यू फॉर मेकिंग दिस प्रोग्राम अ ग्रेट सक्सेस आई एम सो हैप्पी एंड आई एम सो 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 ग्लैड दैट यू आर हियर एंड यू अटेंडेड द सेशन Thank you so much. I'm so grateful to you all. Thank you, ma'am. एक request अगर हम लोग ना time थोड़ा सा अगर पहले का रख ले जैसे पहले रखते थे 5 बजे क्या होता है? 6 बजे कर देती हूँ 6:30 थोड़ा late हो रहा है मुझे भी यही लग रहा था मतलब कि 5 PM भी सही है उसके बाद ना 6:30 तक over हो जाएगा मतलब आप सबसे पूछ हम consider कर सकते हैं next week सबसे पूछ ले आपकी audience phone ले लो आप Okay, now all of you please put on the chat box. Nahi ma'am, 6 works. Pratibha is saying 6 works. Okay, let us be six. Six to kar sakte hai na. Thank you, Pratibha. Yeah, 6 works. 6 works. Right. 6 PM. Yes. Right. Aur hum Wednesday, rose to ho nahi raha na, Sujata. Only Wednesday we are doing. Okay. Great. Oh, let us go ahead with 6. Thank you, everyone. Thank you. Love you all. All the best. Create Thanks. Magical moments in your life. Bye-bye. Take care. Thank you, Vishakha. Thank 5 p.m. Thank you. Got it. Thank you. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye. Thanks.